अस्सलामुअलैकुम दोस्तों आपका होस्ट आपका दोस्त नदीम 48 एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ हाजिर खिदमत है। दोस्तों अभी मैं जो है वो तुर्क रोड के ऊपर लखोदैर मंडी में आया हुआ हूँ। यहाँ बहुत खूबसूरत नस्ल के साहिवाल के बछड़े जो हैं वो अवेलेबल हैं। ठीक है, अगर कोई बाइक ख़रीदना चाहता है तो वो भाई जो है मेरी वीडियो को कम्प्लीट देखें, इनके ओनर से बात करते हैं और ये जानने की कोशिश करते हैं कि इनकी कीमतें क्या हैं। जी अस्सलाम वालेकुम सर।